हेलो एंड वेलकम दोस्तों, स्वागत है आपका टेक लवर हिंदी पर एक बार फिर से। तो आज मैं आपको बताऊंगा टॉप 5 कीबोर्ड्स जो आपको 2021 में बाय कर सकते हैं दोस्तों। और साथ ही मैं आपको बताऊंगा कि आपको अपनी नीड के हिसाब से कौन से कीबोर्ड के साथ जाना चाहिए। तो इन कीबोर्ड की वैल्यू बहुत ही अमेजिंग होने वाली है दोस्तों, तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखें। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही जो बेल आइकन दिख रहा है उसको प्रेस कर दीजिए इस तरह की और वीडियोस देखने के लिए। तो मार्केट में आपको दो तरह के कीबोर्ड्स देखने को मिलते हैं दोस्तों, एक होते हैं मैकेनिकल कीबोर्ड और एक होते हैं मेमोरियल कीबोर्ड। अगर मैं बात करूं मेमोरियल कीबोर्ड की या उसी के तरीके से बना हुआ कोई भी कीपैड, जैसे आपके टीवी के रिमोट या कोई भी कैलकुलेटर, क्या ये कीबोर्ड आपके गेमिंग एक्सपीरियंस को बरकरार रखने का दम रखते हैं? आइए जानते हैं। अगर आप अपने किसी भी टीवी रिमोट को खोलकर देखेंगे तो आपको ऊपर एक रबर मेमोरी देखने को मिलेगी दोस्तों। उसके नीचे आपको एक सर्किट बोर्ड देखने को मिलेगा जहां पर आपके बटन्स की लोकेशन सेट होगी। तो जब आप किसी भी की को प्रेस करते हैं तो उसकी इंफॉर्मेशन जाती है रजिस्टर पैड में। इससे ये पता लगाया जाता है कि आपने कौन सी की प्रेस की है। ये कीबोर्ड आपको मार्केट में बहुत ही चीप प्राइस पर अवेलेबल हो जाएंगे। अगर आप कीबोर्ड को नॉर्मली यूज़ करना चाहते हैं तो ये कीबोर्ड आपके लिए वन ऑफ द बेस्ट कीबोर्ड है दोस्तों। अगर आप गेमिंग भी करना चाहते हैं तो ये कीबोर्ड आपको गेमिंग भी करवा देंगे। जब आप इस पर फास्ट टाइपिंग करेंगे दोस्तों तो जो आपको साउंड रिस्पॉन्स मिलेगा वो भी कुछ खास नहीं मिलेगा दोस्तों, बजाय मैकेनिकल कीबोर्ड पर। अभी मैं आपको सुनाता हूँ मेमोरियल कीबोर्ड की साउंड और मैकेनिकल कीबोर्ड की साउंड। तो दिल थाम कर बैठ जाइए दोस्तों। तो अब आपको इनके साउंड डिफरेंस का पता लग ही गया होगा दोस्तों। तो अब मैं आपको बताता हूँ मैकेनिकल कीबोर्ड के बारे में। अगर आप प्रोफेशनल है, बहुत तेज़ी से टाइपिंग करते हैं या फिर हाई एंड गेमिंग का एक्सपीरियंस पाना चाहते हैं तो आपके पास मार्केट में ऑप्शन है मैकेनिकल कीबोर्ड का। मैकेनिकल कीबोर्ड को बनाया जाता है मैकेनिकल तरीके से, यानी कि उनके कीज के नीचे लगे होते हैं कुछ स्प्रिंग्स, कुछ लीवर्स यानी कि थोड़े बटन्स भी लगे होते हैं जिनसे आपको जो साउंड रिस्पॉन्स मिलता है, जो फीडबैक या एक्सपीरियंस कह सकते हैं उसको, वो बहुत अच्छा मिलता है दोस्तों। तो ये कीबोर्ड अगर आप गेमिंग के लिए लेना चाहते हैं तो ये कीबोर्ड आपके लिए द बेस्ट ऑप्शन है मार्केट में। तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ टॉप 5 कीबोर्ड्स जो आप 2021 में बाय कर सकते हैं दोस्तों। जो मेरी लिस्ट का सबसे पहला मॉनिटर है दोस्तों उसका नाम है HP K500F। इसका कुछ इस तरह का बॉक्स है दोस्तों। ये एक RGB मेमोरेबल कीबोर्ड है जो कि बहुत अच्छे प्राइस के साथ आता है दोस्तों। कीबोर्ड के बारे में बात करूं तो इसमें आपको RGB देखने को मिलती है जिसको आप अपनी मर्जी से कस्टमाइज़ कर सकते हैं। और इसके बटन्स की रेटिंग 10 मिलियन क्लिक्स है दोस्तों, जो कि बहुत अच्छी बात है। इसकी बिल्ड क्वालिटी के बारे में बात करूं तो ये बना हुआ है प्लास्टिक से। ओवरऑल ये कीबोर्ड एक बेसिक कीबोर्ड है दोस्तों। इस पर आप गेमिंग भी करना चाहें तो गेमिंग भी कर सकते हैं, वो भी बहुत आराम से। और इसकी RGB को भी आप कस्टमाइज़ कर सकते हैं। ये आपको अमेज़ोन पर 1200 रुपीज़ में बाय कर सकते हैं दोस्तों, जो कि बहुत अच्छी डील होगी। तो चलते हैं अपने अगले कीबोर्ड पर। जो मेरी लिस्ट का अगला कीबोर्ड है दोस्तों उसका नाम है रेडड्रैगन कोरोरा K502। इस कीबोर्ड के बारे में बात करूं तो इसमें आपको मिलता है एक यूनिक डिज़ाइन जो कि बहुत अच्छा लगता है। इसमें आपको मिलती है RGB 7 कलर डिफरेंस के साथ जिसको आप कस्टमाइज़ कर सकते हैं। ब्राइटनेस को घटा या बढ़ा सकते हैं अपनी मर्जी के साथ। ओवरऑल ये कीबोर्ड
बहुत ही अच्छा कीबोर्ड है दोस्तों। अगर आप इस पर गेमिंग करेंगे तो आपका गेमिंग एक्सपीरियंस बहुत अच्छा जाने वाला है। इसमें आपको नीचे की तरफ 2 लेग्स दिए जाते हैं जिसको आप ऑन या ऑफ कर सकते हैं अपनी मर्जी के हिसाब से। इस कीबोर्ड के प्राइस के बारे में बात करूं तो ये आपको अमेज़ॉन पर 1600 में बहुत ही आराम से मिल जाएगा दोस्तों। जो मेरी लिस्ट का अगला मॉनिटर है दोस्तों वो आता है एंटी स्पोर्ट्स की तरफ से MK1000। इस कीबोर्ड के बारे में बात करूं तो ये कीबोर्ड थोड़ा पुराना हो चुका है दोस्तों, पर ये आज भी आपको जो स्पेक्स ऑफर करता है अपनी प्राइस रेंज पर वो बहुत अमेजिंग होने वाली है दोस्तों। ये एक मैकेनिकल कीबोर्ड है जिसमें आपको अलग अलग तरह की RGB देखने को मिलती है। बिल्ड क्वालिटी की बात करूं तो फुल प्लास्टिक की बिल्ड क्वालिटी देखने को मिलती है दोस्तों। अगर आप किसी भी की को प्रेस करते हैं तो जो आपको साउंड रिस्पॉन्स मिलेगा वो भी बहुत अच्छा रहने वाला है। इसमें आपको अलग अलग तरह की RGB देखने को मिलती है जिसको आप कस्टमाइज़ कर सकते हैं अपनी मर्जी के हिसाब से। अगर आप कम पैसों में एक मैकेनिकल कीबोर्ड लेना चाहते हैं तो ये कीबोर्ड वन ऑफ द बेस्ट कीबोर्ड है दोस्तों, जिसको आप 2200 रुपये में अमेज़ॉन से बहुत ही आराम से बाय कर सकते हैं। जो मेरी लिस्ट का अगला कीबोर्ड है दोस्तों वो आता है कॉस्मिक की तरफ से, कॉस्मिक बाइट CB-GK11। ये कीबोर्ड बहुत अच्छा कीबोर्ड है दोस्तों। इसमें आपको अलग अलग तरह की RGB देखने को मिलती है जिसको आप अपनी मर्जी के हिसाब से कस्टमाइज़ कर सकते हैं। फुल साइज़ कीबोर्ड देखने को मिलता है दोस्तों। ये कीबोर्ड बहुत अच्छी बिल्ड क्वालिटी के साथ आता है। अगर आप कोई मैकेनिकल कीबोर्ड ढूंढ रहे हैं जो लंबे समय तक आपका साथ निभाए तो ये कीबोर्ड वन ऑफ द बेस्ट कीबोर्ड है दोस्तों। ओवरऑल ये कीबोर्ड अपने प्राइस के हिसाब से बहुत अच्छा कीबोर्ड है दोस्तों। इसको आप अमेज़ॉन से 3500 में या 3000 में भी कभी कभी आपको सेल में मिल जाएगा दोस्तों। तो चलते हैं अपने आखिरी कीबोर्ड की तरफ। जो हमारा आखिरी कीबोर्ड है दोस्तों वो आता है कॉमिक की तरफ से, कॉमिक बाइट CB-GK03। इस कीबोर्ड के बारे में बात करूं तो ये कीबोर्ड एक मैकेनिकल कीबोर्ड है दोस्तों जो बहुत सॉलिड बिल्ड क्वालिटी के साथ आता है। इसमें आपको RGB LED देखने को मिलती है जिसको आप अपनी मर्जी के हिसाब से कस्टमाइज़ कर सकते हैं। और ये कीबोर्ड आपको जो वैल्यू ऑफर करता है वो बहुत अमेजिंग रहने वाली है। इसके प्राइस की बात करूं तो ये लगभग आपको 3 से 3500 में अमेज़ॉन से मिल जाएगा दोस्तों, वो बहुत ही आराम से। इसी के साथ वीडियो को ख़त्म करते हैं दोस्तों। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें इस तरह की और वीडियोस देखने के लिए। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना इस तरह की और वीडियोस देखने के लिए। ऐसे वीडियोस बनाने में बहुत मेहनत लगती है दोस्तों। और अगर आपको अपने CPU या GPU या मॉनिटर चुनने में कोई परेशानी आ रही है तो आप मेरी प्रीवियस वीडियोस भी देख सकते हैं। और मिलते हैं अगली वीडियो में। थैंक यू फॉर वॉचिंग।